Hello, today we will going to discuss the topic having name loop. Okay, so this is belonging to the unit number 4. So loops are divided into the three parts. There are the three types of loop. First is for loop, second is while loop, and third is do while loop. What is the actually use of the loop? Suppose there is a one situation, if I am saying you the to write to print the one, so you will have to write the message like this, printf, you will write one. Okay, in case I told you to write the one and then two, so how it can be done? So you will write again printf and you will write two. This is feasible thing. If I am saying you to write the 1, 2, 3 up to 10, suppose that the scenario is I am saying you to write 1, 2, 3 up to 1000 times. So this is the not feasible thing to write the code like this. So if the particular line is repeating number of times, for example here the same line, that is printf line, will be repeated once, twice, three times and 1000 times. So you have to write the printf statement inside the loop. What does the actual use of the loop? Loop will repeat the same line or multiple lines for the given number of times. The number of times that you want to repeat, that can be done with the help of the condition statement. So how the condition is set for the loop, that we will discuss. So very first we will going to discuss the for loop. So we will have to discuss the for loop. Okay, so first of all we will going to see the syntax of the for loop, how the for loop will look like, how to write the for loop. What does mean by syntax? Syntax is nothing but rules and regulation to write the for. So as you know, the name of the loop is for, so the syntax will start from the for. So for, for. Then there is come the initialization. The syntax is that once you write the for, for, then you have to write the initialization. Then semicolon. Then it comes the condition. Then again semicolon. Then here comes the increment or decrement. Or decrement. Then closing bracket. Okay. Then here lies the opening bracket and here is the closing bracket. And here you have to write the statement that you want to repeat how many times. Suppose there are the four line of code, you have to repeat, then it will four line will come inside the opening and closing bracket. In our case, as I told you that you have to write the 1, 2, 3 up to the 1000 times, there is the only single line, that is printing statement, that is printf. So there was only one line, so you have to write the printf over here to repeat that printf line in the number of times. So we will discuss the example. The very simple example is that you have to write the program for printing 1, 2, 3, 4, and 5. For the simplicity of the understanding, we will going to see the example for the printing 1 to 5. You will replace the 5 with the 1000, then the loop for the 1000 will be generated. Okay. Whenever you have to write the loop, there are the three question rises. जब भी आपको loop लिखना है तो पहले आप अपने आप से तीन question पूछिए कि loop start कहाँ से हो रहा है. So loop starts from 1. Loop खत्म कहाँ पे हो रहा है? Where the loop ends? So loop ends at 5. What is the difference between consecutive numbers? दोनों numbers के बीच में difference कितना है? So difference is 1. यहाँ पर भी कितना है? 1 का. यहाँ पर कितना है? 1 का. So there are the three question. Loop start कहाँ से हो रहा है? End कहाँ पे हो रहा है? और difference कितना है? ठीक है?
तो सबसे पहले सिंटेक्स क्या कहता है कि हमें पहले लिखना है फॉर, हम इस कंडीशन के लिए फॉर लूप लिख रहे हैं फॉर. सो वेयर आवर लूप इज स्टार्टिंग, इनिशियलाइजेशन सेज दैट कि आपका लूप कहां से स्टार्ट होने वाला है. ठीक है, तो हमारा लूप स्टार्ट हो रहा है वन से, फिर कहां तक जा रहा है फाइव तक. तो ये जब हम लूप में अंदर इटरेट करेंगे, इटरेट मीन्स राउंड चलेगा, लूप जो है वो रिपीट करता है. लूप के तीन देर आर थ्री अल्टरनेट नेम्स ऑफ द लूप. लूप इज ऑल्सो कॉल्ड एज द इटरेटिव स्टेटमेंट, लूप इज ऑल्सो कॉल्ड एज द रिपीटेटिव स्टेटमेंट. दैट मीन्स एक पर्टिकुलर स्टेटमेंट और नंबर ऑफ स्टेटमेंट विल बी रिपीटेटेड, रिपीटेटिवली एग्जीक्यूटेड. ओके, तो जो राउंड चलता है, पहली बार राउंड घूम रहा है, पहली बार लूप घूम रहा है, तो उसको बोलते हैं फर्स्ट इटरेशन. जब दूसरी बार लूप घूमेगा तो उसको बोलेंगे सेकंड राउंड, दैट इज नथिंग बट सेकंड इटरेशन. जब थर्ड बार लूप घूमेगा तो उसको बोलेंगे थर्ड इटरेशन. तो इटरेशन बोला जाता है राउंड को, कि कौन सा राउंड चल रहा है अभी. तो अभी पहली बार घूम रहा है लूप, की दूसरी बार घूम रहा है, की तीसरी बार घूम रहा है, ये डिसाइड करने के लिए, ये स्टोर करने के लिए आपको एक लूप का वेरिएबल लगता है. लूप वेरिएबल विल बी ऑफ द टाइप इंटीजर. इंटीजर, अब इंटीजर आप कोई भी वेरिएबल ले सकते हो, ए बी सी डी पी क्यू, कोई भी नाम ले सकते हो, बट नॉर्मली आई जे और के, ये तीन वेरिएबल के नाम यूज किए जाते हैं लूप के लिए. अगर एक ही लूप लिख रहे हो तो आई यूज करो, दो लूप लिख रहे हो तो आई और जे यूज करो, एंड सो ऑन. तो यहां पर हम एक इनिशियलाइज कर रहे हैं, डिक्लेयर कर रहे हैं एक वेरिएबल को आई. ठीक है, अब आता है इनिशियलाइजेशन. हमारा पहला क्वेश्चन लूप के लिए कि हमारा लूप स्टार्ट कहां से हो रहा है, वेयर आवर लूप स्टार्ट फ्रॉम, लूप इज स्टार्टिंग फ्रॉम वन. तो यहां पर आपको लिखना है आई इज इक्वल टू वन, देन क्या है उसके बाद सेमी कोलन. सो हियर इज द सेमी कोलन. देन कंडीशन, हमारा लूप कहां तक जा रहा है, हमारा लूप जा रहा है पांच तक, फाइव तक. तो हमारे जो आय की वैल्यू है दैट इज नथिंग बट इटरेशन, तो आय की वैल्यू वन भी चलेंगी, टू भी चलेंगी, थ्री भी चलेंगी, फोर भी चलेंगी, फाइव भी चलेंगी. सो व्हाट डज इट मीन, आय की वैल्यू लेस देन चाहिए किससे, पांच से, और इक्वल भी चाहिए पांच से. दैट मीन्स आय विल लेस देन और इक्वल टू फाइव. ओके, और यहां पर आता है सेमी कोलन, एज यू कैन सी द कंडीशन. देन आता है इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट. हमारा लूप एक से आगे बढ़ रहा है, That is incrementing by one. तो यहां पर आपको लिखना है I is equals to I plus one. Okay, close. आपको ये स्टेटमेंट जो है प्रिंट करने हैं, वन टू थ्री फोर फाइव. तो यहां पर हमें क्या लिखना है, ओपनिंग ब्रैकेट, और यहां पर हम लिखेंगे प्रिंट डेफ परसेंट डी डबल कोट पे, और यहां पर कॉमा करके दे देंगे हम I. Okay. तो ये लूप लिखने के बाद आपका आउटपुट क्या आएगा, आपका आउटपुट आने वाला है इस तरह से, वन टू थ्री फोर एंड फाइव. ओके, बट यहां पर हमने स्लैश एंड डालना जरूरी है ताकि वो लूप नेक्स्ट नेक्स्ट लाइन में जाना चाहिए, आउटपुट जो है नेक्स्ट लाइन में जाना चाहिए. स्लैश एंड रिप्रेजेंट द न्यू लाइन, एक वैल्यू प्रिंट होगी उसके बाद न्यू लाइन, दूसरी वैल्यू प्रिंट होगी फिर न्यू लाइन, एंड सो ऑन. ओके, तो सबसे पहले हम देखेंगे कि लूप एग्जीक्यूट होगा कैसे. कंपाइल टाइम पे जब मशीन लेवल पे पहुंचेगा तब लूप एग्जीक्यूट कैसे होगा वो देखेंगे. सबसे पहले कहीं को भी हमने एक वेरिएबल डिक्लेयर करके रखा है आई. ओके, सो आई विल गोइंग टू एक्सप्लेन द स्टेटमेंट हाउ द लूप विल बी गोइंग टू एग्जीक्यूट. यहां पर चालू हो रहा है वेरिएबल आई. हमने एक वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया आय इनिशियली, और उसमें अभी के लिए हमने कुछ भी नहीं रखा है. दैट मीन इट हैविंग द गार्बेज वैल्यू, कुछ तो भी गार्बेज वैल्यू रहती है, कोई तो भी नंबर रहता है डिपेंडिंग ऑन द कंपाइलर. तो यहां पर सबसे पहले हमारा लूप स्टार्ट हो रहा है, तो पहली स्टेप जो लूप की होती है, जैसे ही आपका ये लूप एग्जीक्यूट होना स्टार्ट होगा तो सबसे पहले क्या होगा, इनिशियलाइजेशन. नंबर वन इज इनिशियलाइजेशन. सबसे पहले I की वैल्यू सेट हो जाएगी, तो I की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन. ओके, देन सेकेंड स्टेप इज द कंडीशन चेकिंग. फर्स्ट स्टेप ये, यहां से फिर जाता है इधर कंडीशन चेक करने के लिए. सो कंडीशन इज I लेस देन इक्वल्स टू फाइव. I की वैल्यू कितनी है, I की वैल्यू वन है, अभी वन छोटा है पांच से, I इज लेस देन फाइव और इक्वल टू फाइव. यस, कंडीशन इज ट्रू. इफ कंडीशन इज ट्रू देन Your loop will be going to execute. Means this is the body of the loop. You opening और closing के जो अंदर जो लिखा हुआ रहता है उसको हम बोलते हैं body of loop.
ये कब एग्जीक्यूट होती है, जब आपकी कंडीशन ट्रू होती है तभी ये बॉडी ऑफ द लूप एग्जीक्यूट होता है। हमारे बॉडी में क्या लिखा हुआ है, सिर्फ एक लाइन है, दैट इज द प्रिंट एफ। तो ये प्रिंट एफ कब स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा, जब ये कंडीशन ट्रू होगी। इस सिनेरियो में जब आई की वैल्यू 1 है तब कंडीशन ट्रू है, यस इट इज ट्रू, सो हमारा लूप जाके अंदर एग्जीक्यूट होगा, यहां से अंदर जाएगा और ये एग्जीक्यूट होगा। तो थर्ड स्टेप इज द एग्जीक्यूशन ऑफ द बॉडी ऑफ द लूप। अब बॉडी ऑफ द लूप में हो सकता है कि मल्टीपल लाइन्स हो, जैसे मैंने पहले बताया था, हो सकता है कि सिंगल लाइन हो, हमारे एग्जांपल में जैसे अभी सिंगल लाइन है, यहाँ पर मल्टीपल लाइन्स भी आ सकती है। तो सिंगल लाइन है तो ये एक ही लाइन एग्जीक्यूट होगा, और क्या हो रहा है, प्रिंट एफ कर रहा है, क्या कर रहा है, प्रिंट परसेंट डी, परसेंट डी इज फॉर द इंटीजर प्रिंटिंग के लिए, यानी कि एक नंबर प्रिंट होगा उसके बाद न्यू लाइन आएगा, कौन सा नंबर प्रिंट होगा, आई, आई की वैल्यू कितनी है 1, सो आपका आउटपुट क्या आने वाला है, आउटपुट में प्रिंट क्या होगा 1, फिर उसके बाद आएगा न्यू लाइन, ये मैंने न्यू लाइन कर दिया, दैट मीन्स आपका कर्सर अभी यहां पर पहुंच चुका है न्यू लाइन पे। फिर ये जैसी बॉडी ऑफ द लूप एग्जीक्यूट हो गया, क्लोजिंग ब्रैकेट आ गया, तो क्लोजिंग ब्रैकेट से आपका जाता है सीधा इंक्रीमेंट के लिए। फर्स्ट स्टेप इज द इनिशियलाइजेशन, सेकंड स्टेप इज द कंडीशन, थर्ड स्टेप इज द बॉडी ऑफ द लूप, एंड फोर्थ स्टेप इज विल बी योर इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट। हमारे सिनेरियो में इंक्रीमेंट चल रहा है, एक से इंक्रीमेंट, तो एक से इंक्रीमेंट होगा, सो फोर्थ स्टेप इज द इंक्रीमेंट। तो आई की वैल्यू जो है, आई की वैल्यू भी कितनी है 1, 1 प्लस 1 दैट इज 2, 2 किस पे इनिशियलाइज होगी, आई पे, तो आई की वैल्यू क्या हो गई अभी फिर से 2, तो आई इज इक्वल्स टू 2 बन गया हमारा, ओके। अब फिर से इंक्रीमेंट होने के बाद में फिर से आपका यहां आ जाता है कंडीशन पे, और ये देखो अभी आप यहां पर लूप बन चुका है, लूप इज नथिंग बट रिपीटेटिव क्लोजिंग थिंग, यहां से इंक्रीमेंट होगा, कंडीशन चेक होंगी, बॉडी ऑफ द लूप एग्जीक्यूट होगा, फिर से रिपीट होगा, इंक्रीमेंट होगा, कंडीशन चेक होंगी, बॉडी ऑफ द लूप एग्जीक्यूट होगा, और ये जो साइकिल है ये चलता रहेगा, कब तक, जब तक कि ये कंडीशन फॉल्स नहीं हो जाती है। जैसे ही कंडीशन फॉल्स हो जाएंगी तो ये क्लोजिंग ब्रैकेट के बाहर अगर यहां पर कोई स्टेटमेंट होगा तो वहां पर चले जाएंगे, जैसे ही कंडीशन फॉल्स होती है तो ये लूप ब्रेक हो जाएगा और आपका जो एग्जीक्यूशन है वो नेक्स्ट लाइन पे मूव हो जाएगा, इस क्लोजिंग ब्रैकेट के नेक्स्ट लाइन में जो भी स्टेटमेंट लिखा होगा वहां पे शिफ्ट हो जाएगा। तो अभी हम देखते हैं हमारी आई की वैल्यू हो चुकी है 2, अब 2 के लिए देखते हैं, आई की वैल्यू 2, 2 इज लेस देन इक्वल्स टू 5, कंडीशन इज ट्रू, सो कंडीशन ट्रू है तो फिर अंदर जाएगा, अंदर जाने के बाद क्या प्रिंट होगा, परसेंट डी, परसेंट डी में क्या प्रिंट कर रहे हैं, आई की वैल्यू, तो आई की वैल्यू कितनी है 2, तो 2 प्रिंट हो गया, अगेन स्लैश एंड दैट इज नेक्स्ट लाइन, तो आपका प्रिंटिंग जो है वो नेक्स्ट लाइन में प्रिंट होगा। अब फिर से क्लोजिंग ऑफ द ब्रैकेट आ गया, लूप का क्लोजिंग, अगेन इधर जाएगा, आई की वैल्यू 1 से इंक्रीमेंट, आई की वैल्यू कितनी है 2, 2 से 1 से इंक्रीमेंट हो जाएगा तो हमारी आई की वैल्यू बन जाएगी 3, अगेन 3 इज लेस देन इक्वल्स टू 5, कंडीशन इज ट्रू, तो अगेन यहां पर 3 प्रिंट हो जाएगा, फिर 1 से इंक्रीमेंट, आई की वैल्यू हो जाएगी 4, 4 इज लेस देन इक्वल्स टू 5, कंडीशन इज ट्रू, अगेन एक से जो हमारी आई की वैल्यू 4 है वो यहाँ पर प्रिंट होके अगेन ऊपर चले जाएगा, एक से इंक्रीमेंट हो जाएगा और आई की वैल्यू अभी बन जाएगी 5, एक से इंक्रीमेंट होने के बाद आई की वैल्यू बन जाएगी 5। अब ध्यान से देखिए, आई लेस देन इक्वल्स टू 5, सो आई की वैल्यू कितनी है 5, 5 लेस देन या तो फिर इक्वल होना चाहिए 5 से, सो कंडीशन इज ट्रू, 5 इज इक्वल्स टू 5, यस, इफ कंडीशन इज ट्रू देन द बॉडी ऑफ द लूप विल बी एग्जीक्यूटेड एंड 5 विल बी प्रिंटेड। Now, you have to look very carefully. यहाँ पर आई की वैल्यू कितनी हो चुकी है 5, अब आई की वैल्यू 1 से इंक्रीज हो रही है, सो आई की वैल्यू कितनी हो गई 6, अब यहाँ पे देखिए आई 6 इज लेस देन इक्वल्स टू 5, कंडीशन इज फॉल्स, अब कंडीशन जब फॉल्स होती है तो ये लूप के अंदर की बॉडी एग्जीक्यूट नहीं होती है, अब ये लूप के बाहर आता है, दैट मींस यहाँ पर जो भी स्टेटमेंट होगा वो आगे का एग्जीक्यूशन स्टार्ट कर देगा, तो हमारा आउटपुट जो था 1, 2, 3, 4, 5, ये आपका प्रिंट हो गया 5। यही चीज अगर मुझे लूप जो है प्रिंट करना है 1, 2, 3, 4 अप टू 1000 तक, तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ 5 की जगह 1000 लिख दो, तो आपका जो लूप है वो 5 से लेके 1000 तक के प्रिंट कर देगा, 1 से लेके 1000 तक पूरा प्रिंट हो जाएगा, तो ये आपका बन गया फॉर, ओके।